हेलो गाइस, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप रैम को इंस्टॉल कर सकते हैं अपने पीसी में। तो यहाँ पर देख सकते हैं अभी 2 GB है, तो इसको मैं 2 GB और इंस्टॉल करने वाला हूँ। तो वीडियो देखते रहिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ये वो रैम है जिसे मैं इंस्टॉल करने वाला हूँ अपने पीसी में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। और एक बात, यहाँ पर आप देख सकते हैं टास्क मैनेजर में मैं ओपन करता हूँ तो अभी देख सकते हैं अब मेमोरी मेरा 53% यूज हो रहा है, जो काफ़ी हाई है, जिससे मैं कुछ ऐप्स वगैरह नहीं चला पा रहा हूँ, जैसे कोई एडिटिंग सॉफ्टवेयर या वीडियो एडिटिंग या इमेज एडिटिंग। इसके लिए मैं रैम लगा रहा हूँ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप अपने पीसी को ओपन कर लीजिए। मैं ओपन कर लेता हूँ, फिर आगे का प्रोसेस बताता हूँ कि क्या करना है। तो चलिए ओपन कर लेते हैं। मेरा डेल कंपनी का पीसी है। तो ये देखिए ओपन हो चुका है। अब इसको भी खोलना है। अब फैन का भी ओपन करना है, जिससे तो चलिए इसको भी ओपन कर लेते हैं। ये थोड़ा टाइट है इसलिए नहीं खुल रहा है। देखिए खुल गया। और यहाँ पर आप देख सकते हैं रैम का 2 स्लॉट है, जिसमें एक स्लॉट में रैम लगा हुआ है 2 GB का पहले से, और एक स्लॉट खाली है, तो उसी में मैं अपना रैम को इंस्टॉल करने वाला हूँ। ये और रैम है 2 GB का। और 1 GB और 2 GB का वहाँ पर लगा हुआ है। चलिए उसको मैं खोल के दिखाता हूँ। ये देखिए दोनों एक ही कंपनी का है। दोनों एक कंपनी के लगाएंगे तो ठीक है, सपोर्ट भी करता है। तो चलिए मैं लगा देता हूँ अपना। पहले उसको लगा देते हैं, फिर नया वाले को लगा देंगे। ये लग गया। अब इसे लगाते हैं। यह जगह थोड़ा स्पेस कम है, दिखाई नहीं दे रहा था ठीक से। देखिए ये भी लग गया। फिर अब इसको फिटिंग करते हैं, फिर अपना पीसी ऑन करके दिखाते हैं कि अपना रैम वर्क कर रहा है कि नहीं। तो चलिए अब देखते हैं यहाँ पर रैम सपोर्ट कर रहा है कि नहीं।
तो यहाँ पर देखिए पहले 2 GB था तो अब 4 GB हो गया है, मतलब रैम काम कर रहा है। रैम वर्क कर रहा है। अब टास्क मैनेजर में जाके देखते हैं कि कुछ फर्क पड़ा कि नहीं। यहाँ पर देख सकते हैं 36, पहले 52 था तो अब 36 हो गया। थोड़ा बहुत ज़्यादा कम हो चुका है। अब कोई भी सॉफ्टवेयर स्मूथली चलेगा, अच्छा से चलेगा। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।